भाई जो आपको दिक्कत बता रहा था वो अभी से इस सस्पेंशन में आ गई है। आइए मैं आपको करके दिखाता हूँ। जब भी भाई ये गाड़ी चलती है तो इसमें रैटलिंग नॉइज़ आती है। एक बार अभी मैं आपको सुनाता हूँ भाई। ये गाड़ी मेरा भाई हिला रहा है अभी। भाई आपने आवाज़ सुनी, कितनी गंदी आवाज़ आ रही है भाई। इतनी इरिटेटिंग लगती है गड्ढों पे। अगर भाई कोई टाटा से इस वीडियो को देख रहा है तो भाई प्लीज़ भाई ले जाओ यार हमारी गाड़ी, सर्विस करो, मदद करो भाई अपनी। होप यू गाइस लाइक द वीडियो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।